दोस्तों क्या होगा जब बाइक और ट्रक की टक्कर करवाएं तो क्या बाइक बच पाएगी? इस एक्सपेरिमेंट को किया है फेमस यूट्यूबर क्रेजी XYZ वालों ने, इसलिए इस वीडियो का सारा क्रेडिट होने जाता है। जब तक हम लोग बाइक और ट्रक को अपनी पोजीशन में लगा रहे हैं, आप वीडियो को लाइक कर दें। चलो सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटे में दबा देना, ठीक है। जब पहली बार ट्रक से बाइक की टक्कर करवाई तो आप देख ही सकते हैं बाइक का क्या हाल हुआ। जब दूसरी बार ट्रक से बाइक की टक्कर करवाई तो आप देख ही सकते हैं बाइक का क्या हाल हुआ।